आज की कहानी एक हाथी और एक सियार की। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। चंदन वन में एक विशालकाय जंगल था। जंगल में सभी प्रकार के जानवर रहते थे। जंगल में मोती नाम का एक हाथी भी रहता था। मोती हाथी का शरीर काफ़ी बड़ा था। एक बार चंदन वन में दूसरे वन से घूमते घूमते एक सियार आया। सियार ने जब मोती हाथी को देखा तब उसे देखकर सियार के मुंह में पानी आ गया। सियार हाथी को खाने के बारे में सोचने लगा और मन ही मन में उसका शिकार करने की योजना बनाने लगा। सियार सोचने लगा कि अगर वह हाथी को खा जाएगा तो उसे कई दिनों तक भोजन की तलाश में इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। ऐसा सोचकर सियार हाथी के पास गया और उसे बोला, हाथी दादा, हमारे जंगल में कोई राजा नहीं है। हमारे जंगल में सभी जानवर चाहते हैं कि कोई बड़ा और समझदार जानवर हमारे जंगल का राजा बने। आप बड़े और समझदार दोनों हैं। क्या आप हमारे जंगल का राजा बनना पसंद करेंगे? सियार की बात सुनकर हाथी बहुत खुश हो गया। उसने राजा बनने के लिए हाँ बोल दी। इस पर सियार ने हाथी को अपने साथ चलने के लिए बोला। हाथी राजा बनने की खुशी में झूमते हुए सियार के साथ जाने के लिए तैयार हो गया। सियार हाथी को ऐसे तालाब में ले गया जिस तालाब में दलदल था। हाथी राजा बनने की खुशी में इतना मस्त था कि वह बिना सोचे तालाब में नहाने उतर गया। जैसे ही हाथी दलदल वाले तालाब में उतरा, हाथी के पैर दलदल में घुसने लगे। उसने सियार से बोला, तुम मुझे कैसे तालाब में ले आए? मेरी मदद करो, मेरे पैर दलदल में घुस गए हैं। हाथी की बात सुनकर सियार जोर जोर से हंसने लगा और हाथी से बोला, मैं तुम्हारा शिकार करना चाहता था, इसीलिए मैंने तुमसे राजा बनने की बात का झूठ बोला। अब तुम दलदल में फंस कर मर जाओगे और मैं तुमको अपना भोजन बनाऊंगा। सियार की बात सुनकर हाथी की आंखों में आंसू आने लगे। उसने बाहर निकलने की बहुत कोशिश की। बहुत बार सियार से बाहर निकलने की विनती की, लेकिन सियार ने उसकी कोई मदद नहीं की और हाथी कुछ देर के प्रयत्न के बाद मर गया। हाथी को मारने के बाद सियार हाथी को खाने की लालच में उसकी पीठ पर बैठ गया। हाथी को खाने के लालच में सियार यह भूल गया कि वह भी हाथी के साथ दलदल में नीचे जा रहा है और अंत में सियार भी हाथी के साथ धीरे धीरे दलदल में धंसकर मर गया। यह कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि जो दूसरों के बारे में बुरा करते हैं उनके साथ भी बुरा ही होता है। इसीलिए हमें जीवन में कभी भी किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए। अगर हम किसी के साथ बुरा करते हैं तब हमें भी अपने साथ ऐसा होने के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि बुरे कर्मों का फल हमेशा बुरा ही होता है। इसीलिए किसी के साथ भी बुरा ना करें। तो बच्चों, कैसी लगी कहानी? अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। हम मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ जल्दी ही। बाय बच्चों।